Let's move on to the next step. Abhi tak aapne different features seekhi, but ye next feature will make you go wow. We call it WordPress post revisions. Kya aapne kabhi socha ya wish kiya ki aapke paas ek time machine hoti jisse aap time mein wapas ja sakte. Main honestly aapko bataun to maine to kafi dafa wish kiya ki if I could go back in time. But is it possible? Well, not in the real world. But WordPress allows us to do that using a feature called WordPress Post Revisions. WordPress Post Revisions allows you to save old versions of content or go back in time to old versions of content. Aap is feature ko use karte hue different time zones mein wapas ja sakte hain jis pe aapka content save hua hai. Aur iski to main aapko live example dunga hi, but it's an amazing feature. This feature saves you a lot of time. Purpose of this feature is ki you don't lose content in case there is a website crash or internet connection issue. So, khuda na khasta aapki website crash ho jati hai, aapke internet pe koi masla ho jata hai, you can use post revisions to go back in time and restore that content, and you can also use this feature to compare content. स्क्रीन पे आपको यहाँ पे इमेज नज़र आ रहा होगा. इस इमेज से आप देख सकते हैं कि राइट पे एक रिविजन्स का मेंशन है. तो वी विल बी यूजिंग दैट एंड वी विल बी टेलिंग यू मोर अबाउट दैट. रिविजन्स के नीचे आपको अगेन इमेज में नज़र आ रहा है कि डिफरेंट अगर पोस्ट ऑथर्स हैं और उन्होंने जो एडिट्स किए हैं उसके बारे में आप वहाँ पर देख सकते हैं, और साथ साथ आप टाइम स्टैम्प्स भी देख सकते हैं. सो क्वेश्चन शायद आपके जहन में यहाँ पर कुछ आ रहे हों. नंबर वन क्वेश्चन माइट बी के आर रिविजन्स ओनली फॉर पोस्ट्स. क्या रिविजन सिर्फ पोस्ट के लिए हैं? सो रिविजन्स आर फॉर एनी टाइप ऑफ कॉन्टेंट ऑन वर्डप्रेस, वेदर इट्स कस्टम पोस्ट, वेदर इट्स पेजेस. कैन आई डिसेबल पोस्ट रिविजन्स? सो आई डोंट नो कि आप ये किस सिचुएशन में करना चाहेंगे, बट येस यू कैन डिसेबल पोस्ट रिविजन्स इफ यू वॉन्ट टू, एंड वील बी डिस्कसिंग दैट इन लिटिल बिट ऑफ डिटेल. डज Disabling revisions help? So, कुछ लोगों का ख्याल है कि revisions को disable करने से आपकी WordPress की website पे load कम पड़ता है. To some extent that's true, but I would not recommend you to disable revisions, क्योंकि post revisions से you are able to get back that content जो आपने lose कर दिया. So now it's time to go live to use the WordPress time machine that we know as WordPress post revisions. So अब हम सीखेंगे कि post revisions को कैसे use करते हैं. उसके लिए आप login करेंगे अपने WordPress पे. Let's click on login. हम अब next phase पे post revisions को access करना चाह रहे हैं. Post revisions को access करने का सिर्फ एक तरीका, और वो ये आप post में जाएं या आप pages में जाएं या आप custom post में जाएं. उसके बगैर आप post revisions को access नहीं कर सकेंगे. So we will take the opportunity to go to a post which has already been created. Let's try to go to this no title post. And yahan pe sabse pehli cheez jo aapne dekhni hai wo hai screen options. Screen options pe aapko ek box nazar aayega jiska naam hai revisions. You have to click on this box. Clicking on this box will give you access to this area which is known as revisions. Aur isse pehle main box pe jaau, aapko ye right pe ek bar dikhana cha raha hu revisions ka. Ye mujhe keh raha hai ki teen dafa aapki post ka humne content automatically save kiya hua hai. I can click on this, lekin is pe jane se pehle I want to show you ke revisions dikhti kaisi hain. So ye mujhe dikha raha hai ki main admin hu aur maine as admin kitni time pe वो कंटेंट सेव किया हुआ है. और एक चीज वो दिखा रहे हैं ऑटो सेव. ऑटो सेव क्या है? ऑटो सेव इज अ फंक्शनैलिटी ऑफ वर्डप्रेस जिसमें वो ऑटोमेटिकली आपके कंटेंट को सेव कर लेता है जस्ट इन केस यू हैव टू एक्सेस इट बार बार. और हम एक एग्जांपल लेते हैं कि अगर मैं यहां से ये कंटेंट निकाल दूं
और मैं इसको अपडेट करूं तो क्या होगा, इट विल नाउ शो कि रिविजन 4 हो गई है. सो जैसे जैसे आप कंटेंट को अपडेट करेंगे रिविजन्स का नंबर बढ़ता चलेगा. लेट्स डू समथिंग एल्स, लेट मी रिमूव दिस होल पार्ट एंड क्लिक अपडेट अगेन एज वेल. तो जैसे ये अपडेट होगा आप देखेंगे कि रिविजन्स विल हैव बीन अपडेटेड एज वेल, रिविजन्स फिर अपडेट हो गई हैं. अब हम क्लिक करेंगे ब्राउज पे टू सी कि ये रिविजन्स कौन सी हैं और कहां से आई हैं. सो आप यहां पे देख सकते हैं इट शोज यू अ लाइव प्रीव्यू. जो रेड में पार्ट आपको नजर आ रहा है दैट पार्ट हैज बीन रिमूव्ड, और जो ग्रीन में पार्ट नजर आ रहा है दैट इज द पार्ट दैट हैज बीन एडेड. और ये आप पीछे भी इसको मूव अराउंड करके कंपेयर कर सकते हैं, देख सकते हैं कि 43 मिनट्स पहले 45 मिनट्स पहले क्या था. सो लेट्स सी कि मैं यहां पे आता हूं और मैं वर्डप्रेस से कहता हूं कि कंपेयर दीज रिविजन्स. तो मैं दो चीजों को भी आपस में कंपेयर कर सकता हूं, मुझे लाइव दिखाएगा कि यू नो हाउ दोज आर एक्चुअली कंपेयर्ड एंड हाउ दोज एक्चुअली वर्क टुगेदर. बट व्हाट आई कैन डू इज आई कैन क्लिक ऑन रिस्टोर. एंड अगर आपको याद हो तो हमने वहां से हेडिंग निकाली थी, बट बिकॉज आई हैव रिस्टोर्ड द कॉन्टेंट दैट कॉन्टेंट इज बैक एंड इट सेज पोस्ट रिस्टोर्ड टू रिविजन फ्रॉम अक्टूबर 17th.